अस्सलाम वालेकुम, मैं शादीन प्लम्बर। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत होंगे। अभी हम इस घर में काम करने के लिए हैं। ये पहले किसी और प्लम्बर ने काम किया, तो अभी हम ये पाइप के क्रॉस कर दिए। लेंटर के ऊपर कभी भी छत के ऊपर पाइप क्रॉस नहीं करते हैं, लेकिन उस भाई ने अभी ये पाइप क्रॉस गुजारा है। तो अभी इधर चिप्स का काम हो रहा है, पट्टी का, तो ये आपको दिखाते हैं। अभी इधर इनका लेवल सही नहीं आ रहा है, तो अभी इसको हम सिंगल पाइप करेंगे। आपको दिखाते हैं किस तरह हम इसको सिंगल करेंगे। ये अभी देखिए डबल किया हुआ है, तो ये ऊपर हाइट ज़्यादा हो गई है, तो इसको अभी हम सिंगल करेंगे। वैसे होना भी सिंगल चाहिए, डबल नहीं होना चाहिए। तो इसको अभी हम इसकी फिटिंग करते हैं, आपको दिखाते हैं किस तरह हम काम करते हैं। इसको सिंगल पाइप करेंगे। हीटर उठाओ। जी ऑयल जी लिया हुआ क्रॉस बैंड 45 719 719। मैं आता कहते अचार मिलता पैकेट के ना भाई 50 रुपये खुला है आपके पास। एक मिनट पहुँच जाओ।
ये काम हो गया। अभी चेक करें आप, ये पाइप देखें अभी क्रॉस हो रहा है, लेकिन फर्श लेवल में सिंगल पाइप जा रहा है ना, कि देखें ऊपर डबल नहीं हो गया, इस तरह डबल हुआ है, लेकिन इस तरह मालूम हो रहा है कि जैसे सिंगल जा रही है। क्रॉस बैंड लगाना ज़रूरी है। ये इसको लगाने का यही तरीका है जैसे मैंने लगाया है। इसको आपने ऊपर नहीं लगाना, इसको पाइप के नीचे लगाएंगे तो फिर पाइप सिंगल ऐसे हो जाएगा, ऐसे फिर वो हाइट नहीं इसके ऊपर होगी। पहले चिप्स वो कर रहे थे, उनको लेवल में मसला आ रहा था, अभी चेक करें सिंगल होगी। इस तरह की और मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आने वाली वीडियो हमारे दोस्तों के पास टाइम से पहुंचती रहे। ओके, अल्लाह हाफिज़।